हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शानू नर्सरी में। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ अंजीर। और अंजीर बहुत ही बेहतरीन प्लांट आया हुआ है हमारे पास। तो जिसको भी चाहिए वो आके हमारी नर्सरी में विज़िट कर सकते हैं। लोकेशन डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, कॉन्टेक्ट नंबर भी डाल दे रहा हूँ। आपको अगर बात करनी है तो बात करके आप प्राइस वगैरह पूछ सकते हैं। और मैं आप लोगों को बता दूँ, होलसेल का हमारा काम है। तो आपको कुछ भी प्लांट चाहिए या सैपलिंग चाहिए तो होलसेल रेट मिल जाएगा। और बाकी ये अंजीर है, ये साल के 12 महीने फल लगने वाले हैं। तो आप ले जाइए और इसको लगाइए। बाकी चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें जितना हो सके, ताकि मैं और ही ऐसी वीडियो आप लोगों के लिए लेके आता रहूँ। बाकी ठीक है, चलिए ठीक है, वीडियो देखिए।